السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا سلموا تسليما بلند آواز نال پڑھیے الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين درود و سلام بارگاہ سید الانبیاء محبوب کبریا شافی روز جزا نبی اکرم شفیع معظم تاجدار بطحا سرور کائنات فخر موجودات باعث تخلیق کائنات صدر بزم کائنات مصدر کائنات وجہ کائنات جناب احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ والہ وبارک وسلم دے بعد انتہائی واجب القدر واجب الاحترام موضوع محترم علماء کرام نعت خانہ نشینی لسان بانیان محفل نقیب محفل معززین علاقہ مہمانان گرامی زی احتشام حاضرین و سامعین کرام اجدہ پاکیزہ اجتماع بسلسلہ سلانہ محفل بلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم چک نمبر 49A والا پل لیاقت پور ضلع رحیم یار خان دے اندر انعقاد پذیر ہے میں انتہائی شکر گزار ہاں اج دی اس محفل مبارکہ دے تمام بانیان دا جنہاں نے اس محفل مبارکہ دا اہتمام فرمایا میرے بزرگوار جناب محترم المقام عاشق رسول چوہدری خادم حسین جٹ صاحب عزیزم جناب چوہدری ثاقب نظیم جٹ صاحب جناب چوہدری کاشف ندیم جٹ صاحب ان تمام اہل خانہ نے ہر سال دی طرح بڑی تجھ کو احتشام نال اس محفل مبارکہ دا انعقاد فرمایا اسٹیج دی زینت فاضل محتشم زینت العلماء حضرت علامہ مولانا مفتی محمود احمد سعیدی صاحب آبی تشریف فرمائیں اور صاحبزادہ والے مرتبہ جناب صاحبزادہ پیر حسین احمد آوان فیضی چشتی دامت برکاتہ ملالیہ آبی تشریف فرمائیں دیگر معززین علاقہ بھی اسٹیج دی زینت نے دعا گوہاں کہ رب تعالیٰ اس رات صدقہ جس رات سبحون و حضور اپنی ماں دی بودی تشریف لکھے آئے اور صدقہ انہا راتا جڑ جڑی نبی کریم علیہ السلام نے گارے سعود گارے حیرہ جو گزاریاں اللہ میری اور آپ احباب دی آج دی رات قبول فرما کے سڑے سارے واسطے ذریعہ نجات بنائے میرے تو قبل آپ احباب نے فاضل محتشم زینت العلماء سلطان الخطباء حضرت علامہ مولانا جعفر حسین قریشی صاحب دا بڑا حسین خطاب زیشان سمات فرمایا آپ احباب دا احتمام دیکھ کے میں انتہائی خوش ہویا بابا جی خادم حسین جٹ صاحب بلکل سیالکوٹ تشریف لے کے گئے اور حقیقت ہے کہ انہوں نے پہلی ملاقات میرا دل لوٹ لیا لوگ دو سال پہلے ٹائم مانگ دینے پھر بھی نہیں ملتا یہ میرے گھر جا کے تو میں نے دھمکی لگا کے کہہ دینے تو ساں آنا کے نہیں اکھا جی ہوں تو یہ میں نے لے آئے انہیں بڑیاں محبتان دا اظہار فرمایا اللہ کریم عمر خضری عطا فرمائے صحت و عافیت عطا فرمائے
ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਪੂਰੇ ਇਲਾਕਾ ਭਰ ਤੋਂ ਆਪਾਪ ਦੂਰ ਦਰਾਜ ਦੇ ਅਜ਼ਲਾ ਤੋਂ ਪੂਰੀ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਵਿੱਚੋਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕੇ ਆਇਓ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਜੋੜੇ ਪਾਕਾਂ ਦੀ ਖੈਰਾਤ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹਰ ਹਰ ਕਦਮ ਤੇ ਨੇਕੀਆਂ ਦੇ ਜ਼ਖੀਰੇ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਔਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮਿਲਾਦ ਸ਼ਰੀਫ ਦਾ ਇਹਤਮਾਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਗੁਲਾਮਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਕਾ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਇੰਝ ਹੀ ਮਨਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਮਨਸ਼ਾ ਇਹੀ ਹੈ ਸਿਲਸਿਲਾ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕਾਲ ਕੀ ਹੋਤੀ ਰਹੇ ਸਨਾ ਤੇਰੇ ਹੁਸਨ ਓ ਜਮਾਲ ਕੀ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਕੱਠੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮਾਹੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੀਏ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਫੁਰਕਾਨ ਹਮੀਦ ਦੀ ਬੜੀ ਮਰੂਫ ਆਇਤ ਮੁਬਾਰਕਾ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰਨ ਦਾ ਸ਼ਰਫ ਹਾਸਲ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਇਨਾ ਅਰਦਨਾ ਅਲ ਅਮਾਨਤ ਅਲ ਸਮਾਵਾਤ ਵਲ ਅਰਦ ਵਲ ਜਿਬਾਲ ਫਰਮਾਇਆ ਅਸਾਂ ਆਪਣੀ ਅਮਾਨਤ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਫਰਮਾਇਆ ਜ਼ਮੀਨ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਪਹਾੜਾਂ ਤੇ ਫਅਬੈਨਾ ਅਨ ਯਹਮਿਲਹਾ ਵਅਸ਼ਫਕਨ ਮਿਨਹਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜ਼ਮੀਨ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਪਹਾੜ ਉਸ ਅਮਾਨਤ ਇਲਾਹੀ ਦਾ ਬੋਝ ਉਠਾਵਣ ਤੋਂ ਡਰ ਗਏ ਵਹਮਲਹ ਅਲ ਇਨਸਾਨ ਫਿਰ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਉਸ ਅਮਾਨਤ ਇਲਾਹੀ ਦਾ ਬੋਝ ਉਠਾ ਲਿਆ ਮੁਫਸਰੀਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਅਮਾਨਤ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਜ਼ਮੀਨ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਪਹਾੜ ਤੇ ਨਾ ਉਠਾ ਸਕੇ ਮਗਰ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਉਠਾ ਲਿਆ ਉਲਮਾ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਦੀ ਅਮਾਨਤ ਸੀ ਅਦਲ ਦੇ ਦਿਨ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਐ ਜ਼ਮੀਨ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਪਹਾੜੋ ਕਿ ਮੇਰੀ ਇਬਾਦਤ ਦੀ ਅਮਾਨਤ ਦਾ ਬੋਝ ਉਠਾਓਗੇ ਇਨਹਾਂ ਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਅਤਾ ਕੀ ਕਰੇਗਾ ਖਾਲਿਕ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਫਰਮਾ ਬਰਦਾਰੀ ਕਰਨਗੇ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਨਜ਼ਾਰੇ ਤਿਆਰ ਨੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਫਰਮਾਨੀ ਕਰਨਗੇ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਦੋਜ਼ਖ ਦੇ ਅੰਗਾਰੇ ਤਿਆਰ ਨੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬਅਸ਼ਫਕਨਾ ਮਿਨਹਾ ਜ਼ਮੀਨ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਪਹਾੜ ਡਰ ਗਏ ਤੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾ ਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਜੰਨਤ ਦੇ ਨਜ਼ਾਰੇ ਤੇ ਬਾਰੇ ਚ ਨੇ ਪਰ ਤੇਰੀ ਦੋਜ਼ਖ ਦੇ ਅੰਗਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਬਹਮਲਹ ਅਲ ਇਨਸਾਨ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਉਸ ਅਮਾਨਤ ਇਲਾਹੀ ਦਾ ਬੋਝ ਉਠਾ ਲਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਕਾਜ਼ੀ ਸਨਾਉਲਾ ਪਾਨੀਪਤੀ ਮੁਜੱਦਦੀ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਤਫਸੀਰ ਮਜ਼ਹਰੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸ ਆਇਤੇ ਮੁਬਾਰਕਾ ਦੀ ਤਫਸੀਰ ਕਰਦੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਗਰ ਉਹ ਅਮਾਨਤ ਇਬਾਦਤ ਸੀ ਔਰ ਉਸ ਅਮਾਨਤ ਦਾ ਬੋਝ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਉਠਾਇਆ ਫਿਰ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਸਾਰੀ ਮਖਲੂਕਾਤ ਵਿੱਚੋਂ ਸਿਰਫ ਇਨਸਾਨ ਹੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦਾ ਮਗਰ ਸੂਰਤ ਅਹਵਾਲ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਯੁਸਬਿਹੁ ਲਿਲਾਹ ਮਾ ਫੀ ਸਮਾਵਾਤਿ ਵਲ ਅਰਦ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਆਸਮਾਨ ਦਾ ਜ਼ਰਰ ਜ਼ਰਰ ਇਬਾਦਤ ਪਿਆ ਕਰਦੇ ਵਨਹਨੁ ਨੁਸਬਿਹੁ ਬਿਹਮਦਿਕ ਵਨੁਕੱਦਿਸੁ ਲਕ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਸਾਰੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤਸਬੀਹਾਤ ਪੇ ਪੜਦੇ ਨੇ ਆ ਫਰਮਾਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਅਮਾਨਤ ਜਿਹਨੂੰ ਕੱਲੇ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਉਠਾਏ ਆਪ ਹੀ ਸਵਾਲ ਤੇ ਆਪ ਹੀ ਜਵਾਬ ਦੇ ਕੇ ਫਰਮਾਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਦੇ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਅਮਾਨਤ ਸੀ ਅਦਲ ਦੇ ਦਿਨ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਐ ਜ਼ਮੀਨ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਪਹਾੜੋ ਕਿ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਬੋਝ ਉਠਾਓ ਇਨਹਾਂ ਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾ ਅੱਲਾ ਸਾਥੋਂ ਤੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਬੋਝ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਿਆ ਜਾਣਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਰੂਹ ਬੋਲੀ ਤੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਦਾ ਮੈਂ ਚੁੱਕ ਲਵਾਂ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ 18,000 ਮਖਲੂਕਾਤ ਦੀ ਚੁੱਕੇ ਸਕੂਲ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਬੋਝ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਿਆ ਗਿਆ ਇਨਸਾਨ ਤੋਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਮਖਲੂਕ ਕਿਵੇਂ ਉਠਾਵੇਗਾ ਤੋ ਸ਼ੇਖ ਸਾਦੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਊਂਟ ਮਸਤਿਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਇੱਕ ਮਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਦੋ ਮਨ ਪਾਰ ਚੁੱਕ ਜਾਂਦੇ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਤੇ ਉਹਦੇ ਜਮਾਲ ਦੀ ਇੰਜ ਦੀ ਮਸਤੀ ਛਾ ਗਈ ਕਿ ਪਾਰ ਵੱਲ ਵੇਖਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਜੇ ਚੁਕਾਨ ਵਾਲਾ ਐਡਾ ਸੋਹਣਾ ਤੂੰ ਜੋ ਚੁਕਾਵੇਂਗਾ ਮੈਂ ਚੁੱਕ ਲਵਾਂਗਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਨਸਾਨ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਬੋਝ ਉਠਾ ਲਵੇਗਾ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾ ਅੱਲਾ ਚੁਕਿਆ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਪਰ ਜੇ ਤੂੰ ਚੁਕਾਵੇਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਚੁੱਕ ਲਵਾਂਗਾ ਇਹਦਾ ਹੀ ਰੰਗ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦੀ ਇਸ ਆਇਤ ਮੁਬਾਰਕਾ ਚ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ ਪੜਾ ਕੁਰਾਨ ਜਾ ਖੁ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਬਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਲਿਆਕਤ ਪੁਰ ਵਾਲਿਓ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਬਿਰਹਿਮੀ ਅਰਖਾ ਵਾਲਿਓ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਦੇ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਚ ਰਹਿਮੀ ਅਰਖਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਚ ਆਇਆ ਲਿਆਕਤ ਪੁਰ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਮਰਤਬਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਲਈ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ ਮੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਜੋੜ ਕੇ ਰੱਖੀ ਹੋਵੇਗੀ ਉਹ ਜਿੰਨੀ ਜੋੜ ਕੇ ਰੱਖੀ ਸਾਰੀ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦਿਓ ਮੈਂ ਨਾਲ ਲੈ ਜਾਵਾਂ ਐਡੇ ਦਿੱਲੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਦਾ ਮੈਂ ਗਾਹਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਆਪਣਾ ਤੇ ਨਾਲ ਦੇ ਦਾ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਸਟੇਜ ਵਾਲਿਓ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਨਾ ਜ਼ਰਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ੋਰ ਲਗਾਓ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ 'ਚ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਮਹਿਬੂਬ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਾਂਝਾ ਹੀ ਹੈ ਉਹ ਸਟੇਜ ਤੇ ਬੰਦੇ ਚੌਧਰੀ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਡਰ ਗਿਆ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਪਰ ਉਹ ਹਜ਼ਰਤ ਮੀਆਂ ਸ਼ੇਰ ਰੱਬਾ ਨੇ ਮੀਆਂ ਸ਼ੇਰ ਮੁਹੰਮਦ ਸ਼ਰਫਪੁਰੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾਹ ਅਲੈਹ
ਆਪਦਾ ਮੁਰੀਦ ਆਇਆ ਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਲਜਪਾਲ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਚੌਧਰੀ ਲਿਖਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਵੀ ਚੌਧਰੀ ਲਿਖਾਂ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਦੱਸੋ ਚੌਧਰੀ ਹੁੰਦਾ ਕੌਣ ਹੈ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾ ਪੁੱਤਰ ਦੋ ਚੌਧਰੀ ਦੋ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਹੜੇ ਫਰਮਾ ਜਦ ਕੋਲ ਮੁਰੱਬੇ ਉਹਨੂੰ ਚੌਧਰੀ ਹੁੰਦਾ ਬੈਂਕ ਬੈਲੈਂਸ ਠੀਕ ਹੋਵੇ ਚੌਧਰੀ ਹੁੰਦਾ ਨੌਕਰ ਚਾਕਰ ਡੇਰੇਦਾਰੀ ਗੱਡੀ ਛੱਡੀ ਸਭ ਕੁਝ ਠੀਕ ਹੋਵੇ ਪੁੱਤਰ ਉਹਨੂੰ ਚੌਧਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੂਸਰਾ ਚੌਧਰੀ ਕੌਣ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾ ਪੁੱਤਰ ਮੁਰੱਬਿਆਂ ਵਾਲਾ ਚੌਧਰੀ ਮਰ ਜਾਏ ਚੌਧਰ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਕੰਮੀ ਬਣ ਕੇ ਮਰ ਜਾਏ ਕਬਰ 'ਚ ਵੀ ਚੌਧਰ ਜਿਉਂਦੀ ਰਹੇਗੀ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਕੰਮੀ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ ਆਪਣਾ ਤੇ ਨਾਦੇ ਦਾ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਉੱਚਾ ਜਿਹਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ मैं दुआ करना उलमा सारे अमीन फरमान मेरी दुआ कबूल हो जाए यार जरा उचा जो सुबहान अल्लाह बोले इस साल अपनी अमीन अल हज करके आवे हुण जरा इस तो उचा बोले रमजान शरीफ अपने अबू नाल उमरा करके आवे हुण जरा इस तो उचा बोले अज रात सौए तो खावे चकमली वाले ही आ जाए ते तेरा की जाना जरा इस तो उचा बोले अज जागद महफल च सोने का दीदार करा दे माशाला माशाला हूं काम इत रखे मैं रात मुल्तान साहब इतना बड़ा ही इज्तिमा सी बल्कि इस तो भी ज्यादा बड़ा सी उन्होंने मैनू इन्नी सुभान अल्लाह दी कि सारा दिन मेरा गुजारा हो गया ते मैं सुबह सियालकोट पहुंच के जुम्मा पढ़ाना मैनू इन्नी सुभान अल्लाह दी मेरा सुबह तक गुजारा हो जाए ये मैं देख रहा हूँ फैसलाबाद तो माशाल्लाह भाई जान भी तशरीफ ले आए ने मैं बड़े दूर दराज इलाके तो देख रहा हूँ बाप तशरीफ ले आए अल्लाह करीब सारे दौना जाना कबूल फरमाए उच्चा सुभान अल्लाह फरमाओ तो मैं कुरान पढ़ा भाई अल्लाह ने इरशाद फरमाया इन्ना वरदना अल अमानत अल समावात वल अर्द वल जिबाल फअबैन यहमिलहा वअसफकन मिनहा वहमलहा अल इंसान इन्नहु काना ज़लूमन जहूला अल्लाह ने इरशाद फरमाया बंदे इश्क दा बोझ चुक लवेगा सजदे च रोना पवेगा अर्ज की दिया लरो लवेगा फरमाया अरे हेठा ना पवेगा अर्ज की दिया लया जावेगा फरमाया अग विच छाला मारनिया पैन गया अर्ज की दिया ल मार देवेगा पुत्र दे हलक ते छुरी रखनी पवेगी अर्ज की दिया ल रख देवेगा यूसुफ वर्गे पुत्र दिया जुदाइया सहनिया पैन गया अर्ज की दिया ल सह जावेगा फरमाया यूसुफ वर्गे विकना पवेगा अर्ज की दिया लबिक जावेगा फरमाया कैदी बनना पवेगा अर्ज की दिया लबर जावेगा बाजार माया बाजारों च विकना पवेगा अर्ज की दिया लबिक जावेगा फरमाया सूली चढ़ना पवेगा अर्ज की दिया ल चढ़ जावेगा फरमाया फिर करबला आना पवेगा अर्ज की दिया ल आ जावेगा अठारह साल अली अकबर देना पवेगा अर्ज की आमीन, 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 आमीन। बच्चा छोटा वे ते काम वड्डा कर जाए ना मौती दा बाप विचों बड़ा राजी हुंदा है पर बच्चे ने प्यार दी झड़क मार के कहंदा तेनू कादियां कालियां वड्डा होके कर लवे इंसान ने जदों इश्क दा बोझ चुकया ना अल्लाह ने कुरान च बंदे नू प्यार दी झड़क मारी फरमाया ओ जाहिला अपनी जान ते जुल्म कर ले इश्क कर ले एडी डेली सुभान अल्लाह दा मैं गाक नहीं हूं उच्चा सुभान अल्लाह बोलो
मास्टर मूवी वाले तुम भी तशरीफ रखो जो मूवी बना रहे हो बैठो मैं देख रहा पिछले बंदे डिस्टर्ब हो रहे हैं तशरीफ रखो जो मैं इंशाला ऐलान करके जावगा इंशाला सारे मूवी मंगवाएंगे भी तो खरीदेंगे भी तो सुनेंगे भी इंशाला है ना भाई सारे तशरीफ रखो भाई मेरा दिल करता मैं इस आयत का तर्जमा हजरत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह को करवा के देवा सुन्नी मां का पुत्र बोले सुभान अल्लाह बे मुर्शिद नाल मैं कदे बोलिया नहीं तो मुर्शिद वाला बोले सुभान अल्लाह जेड़ा हाथ नहीं चुकदा नाल दा बेली सहारा कराओ हाथ चुके जगा के हिला के बोलो सुभान अल्लाह मैं तुहानू इश्क दी वादी च लैके चलिया इश्क दी वादी दे अंदर आरिफ दे सुल्तान उम्दतुल कामिलीन कुतुबुल मुकम्मलीन कुतुबतुस सालिकीन बुरहानुल वासिलीन हजरत सखी हनाफी ला बकाफी हूं हजरत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ये तो तर्जमा जो फरमाया आप इरशाद फरमा देने आशिक होवे पीरे बाहू फरमाद ने आशिक होवे इश्क कमावे ते दिल रखी वांग पहाड़ा मौलाना रूम फरमाद ने एक होंदी है लोहे दी तलवार ते एक होंदी है इश्क दी तलवार फरमाद ने फर्क है वे के जिथे लोहे दी तलवार चल जावे एक नो दो कर देती है ते जिथे इश्क दी तलवार चल जावे दो नो एक कर देती है आज मैं उस इश्क दी तलवार दा जिक्र करना है जड़ी दो नू एक कर देती है इश्क होंदा क्यों हुसन होवे ना हुसन होवे ते इश्क हो जांदा है ते हुसन है जदा होवे के बनान वाला भी बना के आखे तेरी कसम है तेरे वर्गा दूसरा बनाया ही कोई नहीं तुसा मस्जिद बनवानी होवे ना ते इलाके दा जेड़ा सारे तो अच्छा ठेकेदार होवे उनो बुला के पुछो मैं तेरे कोल कोठी या मस्जिद बनवाना चाहना मैनु अपनी कारीगरी दिखा वो एक कोठी दिखा के कहेगा कि आ जेड़ी कोठी है ना ये मैं बनाई दूसरी कोठी दिखा के कहेगा आ भी कोठी मैं बनाई एक मस्जिद दिखा के कहेगा आ मस्जिद मैं बनाई आ मीनार बनाया ये सारिया मेरी कारीगरिया ने सारा कुछ दिखा के आखिर ते एक कोठी बखा के कहेगा आ जेड़ी कोठी मैं बनाई ना इंज दी मैं कदे बनाई नहीं इतने मैं सारी अपनी कारीगरी सर्फ कर देती इंज दी कोठी मैं कदे बनाई नहीं बिला तशबीह कह रहे हैं अल्लाह ने आदम ता ईसा सारे अंबिया नु भेज के ना ते आखिर ते मुहम्मद अरबी नु भेज के फरमाया बनाए ते मैं भी बड़े ने पर मुहम्मद वर्गा मैं भी कोई नहीं बनाया एडा ही सोना बना देता एडा ही सोना बनावन वाले बना देता फिर जेड़ा वेखदा ओ भी दीवाना आप 15 सदियां बाद जिन्ना ना ही सुने वो भी दीवाने वो भी दीवाने तेरे हुसन तो सदके तेरे हुसन तो सदके भाईया एक सोना होर भी आया सी उदा नाम है हजरत यूसुफ अलैह सलाम इतना सोना यूसुफ कि इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने कि मिस्र दी इक माई वडेरी हजरत यूसुफ दे मोढ़ियां ते हाथ रख के ना कंधे ते ते कहन लगी तू एडा सोहना है तू आप बणया कि तेनू किसे बनाया है ते आप फरमांदे ने माई तू ता यूसुफ वेखे कदे बनाउण वाला वेखे ते लखा यूसुफ ही भुल जावे एडा सोहना यूसुफ ते आशिक किन्ने एक ज़ुलैखा सुभान अल्लाह हुस्न है ना
आशिक एक जुलेखा, फिर तेरे हुसन तू सदके ना जाइए पर कमली वालिया तेरे ते ए सारी दुनिया दिल गई। आज मैं तुहानू गल्लां दो सुनानियां ने, एक वेखण वालियां दी एक ओना दी जिन्ना आन डिठा इश्क कीता है। जे आखो सुभान अल्लाह ते चला इश्क दी वादी वाल भाई, यार उच्चा बोलो सुभान अल्लाह। अजे ते मैं शुरू हो रहा हाथ बंदा चुक सकता जिहड़ा जिंदा भी होवे ते जागदा भी होवे। हो सकता किसे पढ़े लिखे नौजवान दे ज़हन च ख्याल आवे आसी साहब हर गल ते क्यों कहंदे ने हाथ खड़ा कर लो। मैं मिंबर रसूल ते बह के मिंबर वाले की कसम उठा के कहना तुहाडे हाथ खड़ा करने च मेरा कोई फायदा नहीं, मगर मैं हाथ इस वास्ते खड़े करवा रहा कि अल्लाह ने सूरह यासीन च फरमाया अल यौम नख्तिमु अला अफवाहि हिम्मतु कल्लिमुना अईदीहिम। अल्लाह फरमांदा कयामत नु जुबाना बंद हो जाणगियां हाथ बोलणगे। मेरा जी करदा जदों कयामत नु अल्लाह मेरे तो हाथ नु पुछे कि ए बंदा तेरे नाल की करदा सी, ते हाथ आखे या अल्लाह माफ कर दे जो भी करदा सी। उंज जदों कमली वाले दा नाम आउंदा सी मैं उच्चा हो के सुभान अल्लाह कहता सा। अपने हाथ नु बख्शे दा वसीला बनाओ ते सारे बोलो सुभान अल्लाह। आओ गल पहले वेखण वाले दी कर ली। फतह मक्का दा दिहाड़ा, साहिब सीरत हलबिया ने लिखा कि कौन है वाली काबे दा तवाफ कर रहे थे, मेरे नबी दे नाल 10,000 सहाबा काबे दा तवाफ कर रहे। अच्छा वो भी कैसा मंजर होगा जब कमली वाला काबे दा तवाफ करदा होगा। ओ काबा ते ओ काबे दा काबा, मेरे नबी काबे दा तवाफ कर रहे। मेरे बाबा जी हजूर ताजदारे चूरा शरीफ फरमाते असि हज करन गए ते साढ़े नाल इक पेंडू जी माई चली गई। पेंडू जी माई जदों काबे दा तवाफ करे ना ते चक्कर लगा के हजरे असवद दे सामने आवे ना ते माई इस तरह इस्तलाम करे ना ते काबे वल वेख के आखे रब्बा बख्श दे चंगा रह जाएगा। फिर चक्कर लगा के आवे ते हजरे असवद दे सामने पेंडू जी माई आके इस्तलाम करे ते आखे रब्बा बख्श दे चंगा रह जाएगा। फिर चक्कर लगा के आवे ते आखे रब्बा बख्श दे चंगा रह जाएगा। आप फरमाते हैं जब सारे अरकान अदा कर ले ते असा माई नु काबे दे सामने खड़ा करके पूछिया अम्मा इतनी दूर तू रब ने तेनों अपने घर बुलाया है, ओदे वेड़े च खलो के ओनू ही धमकियां लगाई जानी है ते तेनों ना बख्शे ते की कर लवेगी। ते माई रो पई ते रो के कहन लगी मैं की कर लेना है, मैं ते उंज भी रब नु कहनी है इत्थे ही बख्श दे चंगा रह जाएगा, नहीं ते मैं मदीने टुर जाणा है। पहली पौड़ी इश्क तेरे मक्या
प्रेशर इधर ज्यादा करे जे आवाज का प्रेशर ज्यादा करे। तो मैं अर्ज कर रहा सा कमली वाले काबे का तवाफ कर रहे, 10,000 सहाबा मेरे नबी ने काबे का तवाफ कर रहे, काफिरों का एक नौजवान जिसका नाम है फुजाला बिन उमैर, ख्याल आया कि आज रश बड़े हो ना तो माज़ अल्लाह मुहम्मद को कतल ना कर देवा, इतने रश च पता ही नहीं चलना किन्ने मारिया, पर वो शम्मा के आ बुझे जिसे रोशन खुदा करे, नूरे खुदा है कुफर की हरकत पे खंदतन फूंकों से ये चिराग बुझाया ना जाएगा। ओ फुजाला बिन उमैर खंजर लेके ना ते तवाफ करदा करदा मेरे नबी दे करीब आ गया, नौजवान ए इस तरह हमला करन लगना ते मेरे नबी दी निगाह उदे चेहरे ते पै गई, ते जिदे चेहरे ते पै जाए मेरे नबी दी निगाह, तुसी हौला जा सुभान अल्लाह बोलो बार आवाज नहीं जानी चाहिए, ते हाथ ते चुकना ही नहीं मत किधरे कोई शहीद ना हो जाए, तुहाडी सुभान अल्लाह दसना तुसा तकरीर किवें दी सुननी, मैं उवें दी सुना जानी है। बाबा जी ने तो मैंने दसा सी कि कोई 100 देग लंगर होंदा है ना बाबा जी, माशाल्लाह मैंने सियालकोट जाके फरमावन लगे मेरा बहुत बड़ा प्रोग्राम होंदा है, मैं तुहानू लै ही जाना है, मैं क्या अच्छा जी, तो जुमला दो तीन बोले कह लगे मेरे जूंदियाँ जूंदियाँ आ जाया जी, मैं ख्याल तुहानू मेरे खिदरी अता फरमाया, कह लगे 100 देग लंगर होंदा जी मेरे प्रोग्राम से, तो सियाने कहंदे ने जिदा खाइए ओदा गाइए, जिदी अम्मी ने दस के भेजा ना मैं तेन सारी जिंदगी पाले आई मुस्तफा दे लंगर ते, और सुननी मां दा पुत्र बोले सुभान अल्लाह, आ जेड़ा पालदा ही मुस्तफा दे तकसीम है मुस्तफा चो खांदा ओ बोले सुभान अल्लाह, जिदे चेहरे ते पै जाए मेरे नबी दी निगाह, उनकी आंखों की मस्तियां मत पूछ, मैं कदे डूब जाते ओदी अख, ओदी अख ਕਿਹੜਾ ਰੰਗ ਦੇਵਾ ਮੌਲਾਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾਰ ਫਰੀਦੀ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਨਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਾ, ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਸਰਾਇਕੀ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਖਾਜਾ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾਰ ਫਰੀਦੀ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਬਾਬੇ ਫਰੀਦ ਦੇ ਨੌਕਰ ਦਾ ਨੌਕਰ ਹਜ਼ਰਤ ਖਾਜਾ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦ ਕੋਟ ਮਿੱਠਨ ਦੇ ਤਾਜਦਾਰ ਦਾ ਨੌਕਰ ਅਕੀਦਾ ਵਹਦਤੁਲ ਵਜੂਦ ਅਜ਼ੀਮ ਸ਼ਾਰੇ हजरत मौलाना मुहम्मद यार फरीदी फरमांदे ने दो अबरू यार दे खमदार वावा, दो अबरू यार दे खमदार वावा। मैं थोड़ी तशरी करा जिन्ना नहीं समझ आई उन्होंने, शायर लोग जड़े होंदे ना शायर ये तशबीहात दे मच बड़े माहिर होंदे ना, शायर अपने यार दी जुल्फ दी तारीफ करे ना ते कहंदा मेरे यार दी जुल्फ इंज जिवें काली घटा होंदी है, हैं अख दी तारीफ करे ते कहंदा मेरे यार दी अख इंज जिवें चश्मे आहू, ओ अपने यार दे अबरू दी तारीफ करे ते कहंदा मेरे यार दा अबरू इंज जिवें तलवार है, ओ यार दी नक दा जिक्र करे ते कहंदा इंज तिखी नक है मेरे यार दे जिवें तलवार दी धार है, ओ लबां दी तारीफ करे ते इंज कहंदा मेरे यार दे लब इंज ने जिवें गुलाब दी पंखड़ी है, ओ गर्दन दी तारीफ करे ते कहंदा मेरे यार दी गर्दन इंज जिवें सुराही होंदी है। हुण मौलाना मुहम्मद यार फरीदी दा तखय्युल वेखो, उलमा तशरीफ फरमाने इंज नहीं लगदा कि जिवें ओ पढ़ के नहीं वेख के पे कहंदे ने, जिवें पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह गोलड़े दे ताजदार ने फरमाया इस सूरत नूं मैं जान आखा उस नहीं इस आ जड़ी सामने ओ वेख वेख के कहंदे सन ना इस सूरत नूं। लजपाल मैं एक दिन बाबा जी ताजदारे चूरे शरीफ दी बारगाह च बैठा बाबा जी ते आप फरमाते ने हजरत पीर इस्माइल शाह साहब बुखारी रहमतुल्लाह अलैह करमा वाला शरीफ ओ काड़े वाले बड़ी ना ढिली सारी पगड़ी बांधे सन इस तरह बस संवार के नहीं सरबंधे ते एक दिन मुरीद ने अर्ज की लजपाल लोग बड़ी सोहनी पगड़ी बांधते हैं ते तुसी बस कपड़ा लपेट लेंदे हो ते पगड़ी बड़ी ढिली सारी बन दे हो ते इनू खूबसूरत करके क्यों नहीं पहनते ये ढिली सारी पगड़ी क्यों बन दे हो। अखा चथरू आ गए ते रो के फरमाते ने किसी नू इंज बन्नी वेखी सी हाय किसी माही ने इंज बन्नी वेखी सी पता लग्या वो पढ़ के नहीं सन करदे वो वेख के करदे सन वो माही नूं वेख के कहंदे सन। मौलाना मुहम्मद यार फरीदी भी इंज लगदा जिवें यार दे अबरू वेख के पे मिसाल दिंदे ने पढ़ा उच्चा बोलो सुभान अल्लाह ते आ भी रिजाब
फरमाते ने दो अबरू यार दे खमदार बाओ दो अबरू यार दे खमदार अखियां होया ना चार ते दिल औ गया तुसी सुभान अल्लाह घर जाके बोलिया दिल औ गया एक माह मदन गोरा सबदन नीची नजरें कुल की खबरें एक माह मदन गोरा सबदन नीची नजरें कुल की खबरें एक माह मदन गोरा दिखा के फबल वो सुना के सुखल मोरा फूंक दिया सब तन मन धन बरसा मेरे सामने आओ ना एक बारी कर दे बरसा बेटे ये जिहड़े बार बार स्पीकर दे अगे खड़े होंदे ना स्पीकर बहुत दूर लगे ने मैं तुहानूं ज़रा थोड़ा जिहा अर्ज़ कर देवां भाई साडे खतीबां वास्ते स्पीकर दा करीब होना बड़ा जरूरी होंदा और अगर स्पीकर दे सामने कोई खलो जावे तो आवाज़ बिल्कुल बंद हो जाती साडे वास्ते मेहरबानी ज़रा थोड़ी शफकत फरमाई ते स्पीकरां दे सामने वालिआं दे कोई सामने ना खड़ा होवे साइड तो आ जाओ बिल्कुल बिस्मिल्लाह सुभान अल्लाह वाह सारा दिन सियालकोट बाबा जी देख के आए मुहब्बतां दे इजहार हुंदे तो सैकड़ों की तादाद रोजाना नौजवान मिलन आते हैं तो मैं पूछना किधर कहते हैं तस्वीर बनवा आया जी मैं बिस्मिल्ला जी चलो ये मुहब्बत ने अलहम्दुलिल्लाह यदि वजह सिर्फ एक मेरे बाबे ने मेरे बचपन च मेरे वालिद गिरामी मेरे बाबा जी हजूर ताजदार चूरा शरीफ फरमाया कि इनू दुनिया वेखेगी मैं जो वड्डा होया तो मैनू फरमान लगे पुत्र जिन्हों को साई वेख छे ना उन्होंने सारे ही वेख देना दुआ करया करो को साई वेख छे जो को साई वेख छे दीदार के काबिल ये कहां मेरी नजर है दीदार के काबिल ये कहां मेरी नजर है ये उनकी मेहरबानी है कि रुख उनका इधर है खस खस जिन्ना कदर ना मेरा ते मेरे साहिब नू वड्डे आईया मैं गलियां दा रूड़ा कूड़ा मैल चढ़ाया साइया हां मेरी औकात बस इतनी है इकरमा आ रहा ते मेरे नबी आ रहे ते अखियां होईयां ना चार ते दिल औ गया इकरमा गली बदल के ते मक्के दी गली च दौड़दा जा रहा जामे उल मौजजा ते आंदा है कि किसे पकड़ के पूछा इकरमा क्यों पे दौड़ना है कहन लगा मेरा अब्बा अबू जाल जांदी वारी कह गया सी पुत्र मरनू मर जावी पर तेरे ते किधरे मुहम्मद दी नजर ना पै जावे ते अज मेरे ते मुहम्मद दी निगाह पै गई है नौजवान टुरिया टुरिया अबू जाल दा पुत्र अपने बुतखाने आया आवाज आई तेनू कौन बचावे
दूसरी छलांग लगाई दरिया दिया लहरां चुके मार सटे आओ उन्हें तीसरी बारी छलांग लगाई दरिया दिया लहरां चुके मार सटे आओ दरिया भल वेगे कह लगा मैनू मारदा क्यों नहीं लहरां च आवाज आई तेनू कौन मारे तेरे ते मुहम्मद दी निगाह पै गई है ते जिन्ना ते मुहम्मद दी निगाह पै जाए ओ ते मरदे ही नहीं कबरां च वी जूंदे ही रहिंदे कोई मरदे ना जाओ हाँ भला तौसा शरीफ से जाओ हाँ जरा उच्च शरीफ से जाओ बाबा फरीद से जाओ दाता साहब से जाओ भला हजरत बाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी को जाओ भला चूरा शरीफ देखो भला को मर गए ने और जिन्ना ते निगाह मुहम्मद ही पियो कोई मर गए ने गोलड़े दा ताजदार हजरत पीर मेहर अली शाह साहब गोलड़ भी चिश्ती निजामी सियालवी रहमतुल्लाह अलैह फजर की नमाज पढ़ी गोलड़ा शरीफ दे रेलवे स्टेशन ते सुबह दी सैर मॉर्निंग वॉक कर रहे नाल तस्बीह पढ़ते जा रहे अंग्रेज दा दौर सी अंग्रेज एक बंदूक लेके शिकार करन निकलिया ते बाबा जी दी तस्बीह वेख के ते अंग्रेज बड़ा हैरान होके ना ते तस्बीह पकड़ के पूछदा बाबा जी ए की है आप उहदी बंदूक वाल इशारा करके फरमांदे ने ए की है अंग्रेज कहन लगा मेरा हथियार है ते आप तस्बीह दिखा के फरमावन लगे ए मेरा हथियार है अंग्रेज बड़ा हैरान हो के पूछदा इहदे नाल की करदे हो आप उहदी बंदूक वाल इशारा करके फरमांदे ने तुसीं इहदे नाल की करदे हो अंग्रेज कहन लगा मैं करके दिखा देना सामने दरख्त ते परिंदा चहचहारिया अंग्रेज ने निशाना लैके गोली चला दित्ती गोली जाके परिंदे दे सीने च लग गई परिंदा फड़फड़ा के जमीन ते डिग के मर गया अंग्रेज कहन लगा पापा जी मैं इहदे नाल इह करना आप तस्बीह पढ़दे पढ़दे मुर्दा परिंदे दे कोल आए मुर्दा परिंदे नूं तस्बीह लगाई परिंदा उड के जाके दरख्त ते बह गया फरमाया मैं इहदे नाल इह करना मैं भी इहदे नाल इह करना वा ओ जिन्ना ते निगाह मुहम्मद दी पै जे ओ मरदे नहीं ठोकर मार के मुर्दे जिंदा करी जा दे ला यमूतून बलाकी अंतकिलून मिन दारिल फना इला दारिल बका कौन कहता है कि मोमिन मर गए कैद से छूटे वो अपने घर गए ओ नहीं मरदे जिन्ना ते निगाह मुस्तफा दी पै जे ओ फजाला बिन उमर ने जदों ऐसरा खंजर निकाल के मेरे नबी ते हमला करन लगा ना ते हजूर दी निगाह दे चेहरे ते पै गई अख अख विच पा के तकिया सो मेरे दिल दे कर गया सौ टुकड़े मेरे नबी दी निगाह दे चेहरे ते पई ते उहदा खंजर गिर गया ते जिस्म कप कपा रिया ते हालत ज़ार हो गई सैयद आलम मुस्कुरा के ना ते मिठा जा बोल के फरमावन लगे फजाला पुत्र किधर कहन लगा जी मैं ते लाला पिया करदा सा जी मैं ते तलबिया पे पढ़दा सी जी लबैक अल्लाहुम्म लबैक पे पढ़दा सा नबी करीम मुस्कुरा के फरमाया मैं नबी हां ते नबी ना झूठ नहीं बोली दा नबी हुंदा ही होवे जेड़ा बैठा फरिश्त होवे ते गल अरश तो पार दी सुना देवे इतना फरमा के ना ते नबी पाक ने अपना यदुल्ला वाला हाथ फजाला बिन उमैर दे सीने ते रखया हुन मैं की दसा उहदा हाथ उहदे हाथ रब अपने हाथ आखे होवे काफिर जेड़ा वखे आखे मैनू नौजवान परची देख के गया कहंदा हजरत मियां शेर रबानी दी को गल सुनाया जे ओ जिदे सीने ते रख देवे मेरा नबी हाथ तुसी सुभान अल्लाह ना भी बोलो तकरीर मैं करके ही जानी है असर दी नमाज दा वेला ते हजरत मियां शेर मोहम्मद शरकपुरी रहमतुल्लाह अलैह नक्शबंदियां दा बहुत बड़ा आस्थान है लाहौर तो शरकपुर शरीफ रोड ते निकले ने जड़ामाला रोड फैसलाबाद उस रोड ते बहुत बड़ा आस्थान है नक्शबंदी सिलसिले दा शरकपुर शरीफ उत्थे हजरत मियां शेर मोहम्मद शरकपुरी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े अल्लाह दे वली गुजरे ने 1965 ईस्वी दी जंग च पाकिस्तान दे फतह दे अंदर जिहड़ा औलिया दा किरदार सी ना दाता अली हुजवेरी साहब दे नाल रूहानी तौर ते विच बाबा शेर मोहम्मद शरकपुरी भी सी इह अल्लाह दा बहस है असर दी नमाज पढ़ के बाबा जी मुसल्ले ते बैठे ते आप दा मुरीद अपना पुत्र लेके आया ते पुत्र सामने बिठा के कह लगा हुजूर आ मेरा पुत्र है इहदा नाम फतेह मुहम्मद है ते इह नमाज नहीं पढ़दा इह हाफिज़ कुरान भी है इहनूं समझाओ मियां शेर रबानी रहमतुल्लाह अलैह फरमावन लगे बेटा फतेह मुहम्मद नमाज क्यों नहीं पढ़दा
कह लगा बाबा जी मेरा ना नमाज च दिल नहीं लगता, मेरा नमाज च कई का नहीं भी लगता। हजरत मुफ्ती अहमद यार का नहीं भी गुजराती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने, मैं जब दौरा हदीस करने वास्ते बरेली शरीफ गया ना बचपन च, हजरत मुहद्दिस एक चौचवी रहमतुल्लाह अलैह आपने मैं अर्ज़ की थी मैं नमाज पढ़ना मैं मजा नहीं आता, तो मुहद्दिस एक चौचवी फरमावन लगे पढ़ता है ना, अर्ज़ की थी पढ़ना पर मजा नहीं आता, आप फरमाते ने तेनू तो डबल सवाब होता है, हजूरू किवें फरमाया जिन्हों मजा आता तो मजे लिए पढ़ता है, तेनू मजा नहीं आता फिर भी पढ़ी जाना, तू तो रब लिए पढ़ना है ना। वड्डे लोगों दी गल्लां वड्डियां आउंदियां, ओ नौजवान कह लगा कि बाबा जी मैनू ना नमाज च दिल नहीं लगता। मियां शेरे रबानी ने इस तरह कर दो करके ना दिल ते उंगली रखी, ते उंगली रख के परमात्मा ने जा दिल लगया करेगा, बस इन्ना परमात्मा जा दिल लगया करेगा। नौजवान जेड़े वेले बाबे ने उंगली रखी फिर इंज दिल लगया, इंज दिल लगया, असर दी नीयत करके खलोंदा मगरिबी हो जांदी है, इशा दी नीयत करके खलोंदा फजर हो जांदी है, ओदे सीने ते बली ने उंगली रखी है, ओदा की हाल होया होवेगा जिदे सीने ते हाथी कमली वाले रख दिता है, फजाला कहंदे कमली वाले हाथ रखे आओ, इंज लगिया जिवें कुफर निकलदा जा रहा हो, ईमान बढ़दा जा रहा हो, कदम फड़ के कहन लगा सोने मैनूं पता है 23 साल हो गए ना मैनूं खिताबत करदे आ, खानदानी खतीब आ, बाप दादे सारे खतीब मेरा, मैं पता है कई बेली घरों सलाह करके आते हैं कि अज मौलवी ढिल ला ले मैं नहीं बोलना, उन्होंने तो नहीं मैं बुला सकता, तो बाकी तो सारे बोलो सुभान अल्लाह। एक बार सुभान अल्लाह कहिए तो जन्नत च एक दरख्त लगता है, अज इन्नी सुभान अल्लाह बोल जाओ घर जाओ तो पता लगे मैं तो जन्नत च पूरा बाग लगा के आया। वो यार जिदा बैरिया टाउन च 10 मरले का प्लाट निकल आवे वो नहीं मानते जिदा जन्नत च बाग लग जाए, अपने अपने हिस्से का बोलो सुभान अल्लाह। हाथ चुको मैं पता लगे मैं सरकार दे जूते जाते जागते गुलामा चुका। स्टेज वाले ने मैं कह बैठा था तुसी चौधरी हो नहीं बोलना, वाकई नहीं बोले कलम ही तोड़ दिता ना, जब आरफे गड़ी गए ना उस हुसन वाले कराची से माशाल्लाह उन्होंने कबूल फरमाया जी, आरफे गड़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमा देने काले कुंडल काले कुंडल इस ज़ुल्फ़े महीदे चाल चले उनके डा काले कुंडल
माही दे मेरी सारी तकरीर एक पासे ते मेरा आ जुमला एक पासे मेरी मिल्ल दे नौजवानों जदो ओदे बद्दो हां मुख ते ओदियां वल्लैल ज़ुल्फां बिखर दियां ना फिर पढ़ा समझन वाले समझ जावणगे जदो ओदे बद्दो हां मुख ते ओदियां वल्लैल ज़ुल्फां बिखर दियां ना ते वेखण वाले नु इंज लगदा जिवें रब दे काबे ते काला गिलाफ चढ़ाया मैं इंज ना कह लवां के सारी दुनिया दे हसीना दा जमाल एक पासे ते मेरे माही दी ज़ुल्फ दा वाल एक पासे काले कुंडल ज़ुल्फ माही दे ते जाल झले हुन केड़ा अख नाल अख मिला मुहम्मद लुट खड़िया दिल मेरा एडा ही सोहना आओ अज गल वेखण दी करनी है ना ओ जिहड़े उहनूं वेख के हुसन वाले ने ते जिहड़े ओहदे दीवाने होए ते आशिक बणे मैं गल उहनां दी ते आखिर ते ओहदी करनी जिहने अन डिठा इश्क कीता सी महीना है जमादी उसानी शरीफ दा इस माहे मुकर्रम दे अंदर उर्स मुबारक होंदा दुनिया दे पहले आशिक रसूल दा हुसने अव्वल दा इश्क अव्वल खलीफा बिला फसल ताजदार सदाकत इमामुल मुत्तकीन इस्लाम दा पहला सूफी हजरत सैयदना व मौलाना व औलाना हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु सुभान अल्लाह इंज कमा के इस्लाम दे बूटे ते जदों पहली बहार आई ते इस्लाम दे बूटे दी पहली बहार दा जेड़ा पहला फल लगया ओदा नाम अबू बकर सिद्दीक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह मैं ना जिक्र करा ते मेरी तकरीर मुकम्मल नहीं अज होनी वाह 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 सुभान गल भी हुसैन दी करनी है ते गल करनी भी उस आशिक दी हजरत सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हिजरत दी रात ते मक्के टुर पे दो राही ओ दो राही कौन है एक सिद्दीक ते दूसरा रब दा माही याद रखियो सिद्दीक सच्चे नु कहंदे ने सिद्दीक सच्चे नु कहंदे ने पढ़ा कुरान का सिद्दीक सच्चे नु कहंदे ने सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह तुसी सुभान अल्लाह मेनू पता क्यों नहीं बोलदे तुसी होगे मस्त ਉਹ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਤਮਹੀਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿ ਸ਼ੇਖ ਸਾਦੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਓਟ ਮਸਤੀ ਆਵੇ ਤੇ ਇੱਕ ਮਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਦੋ ਮਨ ਫਾਰ ਚੁੱਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਮਸਤੀ ਜੀ ਬੋਲੀ ਜੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਣੀਏ ਕੁਰਾਨ ਕੇ ਸਿੱਦੀਕ ਕਿਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਤੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵਮਨ ਅਸਦਕ ਮਿਨ ਅੱਲਾਹ ਕੀਲਾ ਵਮਨ ਅਸਦਕ ਮਿਨ ਅੱਲਾਹ ਹਦੀਸਾ ਆਪਣੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕੌਣ ਮੇਰੇ ਨਾਲੋਂ ਸੱਚਾ पता लगे ओदे नालों सच्चा वड्डा कोई नहीं सब तो वड्डा सच्चा ते रब ना ते जदों आई ना नबियां दी वारी ते अल्लाह ने वेखो पहचान किवें कराई अल्लाह ने रिजा फरमाया ज़िक्र फिल किताब इब्राहीम अल्लाह ने किसे नबी दीवारी फरमा सिद्दीक नबिया ते किसे दीवारी फरमा सादिक वादी वकान रसूल नबिया किसे नु सिद्दीक नबी ते किसे नु सादिक नबी हालांकि सिद्दीक दा मानी भी सच्चा ते सादिक दा मानी भी सच्चा ते जे सच्चे मानी दोनों दे ने ते अल्लाह ने दो लफ्ज क्यों फरमाए किसे नु सादिक नबी ते किसे नु सिद्दीक नबी क्यों फरमाया याद रखियो सादिक उस सच्चे नु कहंदे ने जेड़ा सच बोले सिद्दीक उस सच्चे नु कहंदे ने जेड़ा झूठ बोल ही ना सके मैदान उहद दे अंदर पहले सादिक ते सिद्दीक दी वंड करा फिर मैं तुहानू सिद्दीक सुनावां थोड़ा बहुत थके ते नहीं पक्की बात है हाथ खड़े करो सारे जिहड़े जिहड़े थक गए हो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह चलो हाथ चुके बोलो मैं कुछ नहीं कहता सुभान अल्लाह थोड़ा होर जाके बोलो सुभान अल्लाह सुभान सादिक नु कहंदे ने जो होवे ओ कह देवे
बाबा जी ओ सामने को नौजवान आवे ते आके देख के ते बाहर जाके लोगों नु दसे के ग्राउंड दे अंदर महफिल मिलाद हो रही आसी सब तकरीर कर रहे उन्हें झूठ दी मिलावट नहीं कीती जो है वो कह देता यानी जो होवे वो कह देवे उन्हें सादिक कहंदे ने ते जो कह देवे वो हो जावे उन्हें सिद्दीक कहंदे ने सुभान अल्लाह वाह वाह आ हा मैं तर्जमा वंड लग कर देता हूं समझो मुफ्ती अहमद यार कनेमी गुजराती रहमतुल्लाह ने तफसीर नईमी च एक रवायत लिखी हुजूर दे एक सहाबी जंगे उहद शहीद हो गए उन्हां दा नाम सी हजरत मालिक बिन सिनान रजी अल्लाह तआला नु हजरत अबू सईद खुदरी दे वालिद शाम जद जंगे उहद खत्म होई ते सहाबा मदीने वल आए ते मदीने दे बाहर एक छोटी जी बच्ची खड़ी ओ बच्ची हजरत मालिक बिन सिनान दी बेटी है ते तियां नु पियां दी उडीकां को वखरियां ही होंदियां ने आयो ना माफल सुनने वास्ते तुसा रात 2 बजे तकरीबन घर पहुंचना ना ते देखियो बेटियां जागदियां होणगियां तियां जागदियां होणगियां पुत्तर सौ जांदे ते तियां बापा दी राहां उड़ीकदी बच्ची अपने बाप दी राह उड़ीकदी कि मेरे अब्बू जंग करन गए सन जे आए क्यों नहीं पर अब्बू ते शहीद हो गए जेड़ा सहाबी आवे ते बच्ची पुछे मेरे अब्बू किथे हजरत उमर फारूक दी सवारी आई ते बच्ची सवारी दी मुहारा पकड़ के नाल नाल टुरदी मदीने दी गली तक आ गई ते मदीने दी गली जाके पुछदी उमर फारूक जी मेरे अब्बू किथे ने आपनु पता सी ते अब्बू शहीद हो गए बच्ची दा दिल ना तोड़िया ते सिर ते शफकत दा हाथ रख के फरमान लगे बेटी रोवी ना मेरे पीछे हजरत उस्मान गनी पे आंदे ने उन्हां कोल पुछ लवी बाबा किथे ने बच्ची सवारी दी मुहार छोड़ के ना मदीने दे बाहर आके खड़ी हो गई हजरत उस्मान गनी दा इंतजार कर दी रही आप दी सवारी आई ना ते सवारी दी मुहारा पकड़ के नाल ना टुरदी मदीने दी गली तक आ गई ते पुछ दी उस्मान गनी जी मेरे बाबा किथे ने आपनु पता सी ते अबू शहीद हो गए बच्ची दा दिल ना तोड़िया ते शफकत दा हाथ रख के फरमान लगे बेटी मेरे पीछे मौला अली पे आंदे ने उन्हां कोल पुछ लवी बाबा किथे ने बच्ची फिर आके मदीने दे बाहर खड़ी हो गई ते मौला अली दा इंतजार कर दी रही मौला अली दी सवारी आई ना ते पुछ दिया मौला अली मेरे बाबा किथे ने बच्ची दा दिल ना तोड़े आपनु पता सी ते बाबा शहीद हो गए फरमान लगे बेटी मेरे पीछे अबू बकर सिद्दीक पे आंदे ने सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह उन्हां कोल पुछ लवी बाबा किथे ने अल्लाह बच्ची मदीने दे बाहर आके खड़ी हो गई सिद्दीक अकबर दा इंतजार कर दी रही आप दी सवारी आई ते बच्ची पुछदी अबू बकर जी मेरे बाबा किथे पता है पापा शहीद हो गए ने सिर ते हाथ रख के फरमाउन लगे बेटी रोई ना तेरे पापा मेरे पीछे पे आंदे ने इधर सिद्दीक दे लबां चो निकल गया उधर इजराइल रूह लेके जावा रे अल्लाह ने फरमा इजराइल रूह वापस ले जाओ अर्ज की अल्लाह तेरा कानून बदल जाएगा फरमाया साडा कानून बदल जा बदल जाए यार दा यार झूठा नहीं पैना जवानी वेच नबी दे बड़ेपे वेच नबी दे मक्के वेच नबी दे गार वेच नबी दे ते मिजार वेच नबी दे ते बाजार वेच नबी दे ते मदीने वेच नबी दे इंज ना कह लवा उंज ते नबी दा साया कोई नहीं पर जेड़ा सारी जिंदगी मुहम्मद दा साया बन के नाल नाल रिया ओनू सिद्दीक कहंदे सुभान अल्लाह वाह जेड़ा सारी जिंदगी मुहम्मद दा साया बन के नाल रवे ओनू सिद्दीक कहंदे हिजरत दी रात ते मक्कियों टुर पे दो राही एक सिद्दीक ते दूसरा रब दा माही ओ गार आई ना ते गार कदू पुरानी एडी पुरानी एडी पुरानी क्यों दे वेच जड़ा सप है ओ 650 साल पुराना हजरत ईसा अलैहि सलाम दे दौर दा सप उन्हें हजरत ईसा अलैहि सलाम को तकरीर सुनी सप ने वा मुबशिरम बि रसूलिन याती मिन बाद इस्मुहु अहमद उन्हें आखे या अल्लाह मैनु मौत ना देवे जब तक मैं उस अहमद की ज़ियारत ना कर लवा अल्लाह फरमा गार च आराम करते फिर माही आवन गए सप गार च आराम करते रहे फिर एक दिन माही आ गए
सिद्दीक नबी पाक नु उतार के ना गार दे बाहर कंधियां ते चुकया सी ना ओ फिर कदे सुनावांगा उतार के ना ते कहन लगे तुसी ए इत्थे खलोवो ते मैं जरा गार दी सफाई करके ना ते तुहानू बुलावां। सिद्दीक जे दो ही कदम उठाए ते नबी पाक फरमांदे ने कठे ना चलिए। सिद्दीक ने जे एक ही कदम उठाया ते नबी पाक फरमांदे ने अबू बकर तू गार च पहले जाना। आख्या जी मैं सफाई करनी मैं जरा पहले जाना तुसी बाद च तशरीफ ले आयो। अजे एक ही कदम उठाया ते मेरे नबी फिर फरमाए अबू बकर तू फिर पहले ही जाना। जो मैं सफाई करनी थे जरा मैं पहले जाना फिर तुसी भी तशरीफ ले आयो। टूरन लगे तो मेरे नबी फरमाए फिर तू पहले ही जाना। आख्या जी मैं पहले जाना ना फरमाए ठहर जा फिर इश्क दा एक कानून ना बना लीए। आख्या की सुनिया फरमाए जे गार जो पहले तू जाना ना फिर मुहम्मद ने आना है। आज तो बाद मैं उसे दिल दी गारे ची आया करना जिथे पहले मेरा यार सिद्दीक होया करेगा। जिथे सिद्दीक ना हो उथे मैं भी नहीं आऊंगा। मैं उथे ही आवांगा जिथे मेरा यार होगा जिथे मेरा यार होगा। हैं बस मेरी मिल्लत दे नौजवान फिर सिद्दीक नबी नु गारे च लै गए। मैं गल वेखण दी करनी सी ना वेख के इश्क दी। सारे सुराख बंद किए तो दो रह गए तो कमीज खत्म हो गई कपड़ा खत्म होया तो उदों ना सुराख ते इंज पांव दी एड़ियां मुबारक रख के ना ते इस तरह गोदी बना के ते अर्ज कीती आ जाओ सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ते ओ भी आ गए ते कहंदे ने आओ थक गयो बोगे ते आराम करो। कदे गौर कीता जिहड़ा हिमयार खां वाले हो ते लियाकतपुर वाले हो ते कुरब जवार तो आमन वाले हो नबी नु कंधियां ते चुक ते मक्के तो आप लेके आए सन ते जिहड़ा चुक के लियाया ओ नहीं थकिया। अल्लाह अल्लाह चुक के आप लियाए ने ते महबूब नु फिर कहंदे ने थक गयो बोगे आराम ही कर लो। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वाह ओ इश्क तेरे बल्ले बल्ले थक गए हो गए आराम ही कर लो। ते ओ भी फिर मैं फिर हुसन दे नाज तो भी सदके जावा ओ भी आके लेट गए। ते अखा मेरे नबी ने जदों मूंद लिया ना सिद्दीक दी गोदी विच आ मेरे वल वेख सिद्दीक ने ना ए अल्लाह अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान सियालकोट दी पंजाबी जुबान च कहां ते बाबा जी खादिम हुसैन साहब तुसी ते है ही खादिम हुसैन दे हैं सुभान अल्लाह। ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਮੁਕੱਦਰ ਹੀ ਬਖਤ ਬੜੇ ਬੁਲੰਦ ਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਖਾਦਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਹੋ ਹੈ ਇਹ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਸਿੱਦੀਕ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਇੰਜ ਹੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਸੂਸੀ ਸਵੇਰੇ ਰੇਲ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ। ਅੱਲਾਹ ਹਿਜਰਤ ਦੀ ਰਾਤ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਨੇ ਗੋਦੀ ਦੀ ਬਣਾ ਲਈ ਰੇਲ ਤੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਲਿਆ ਕੁਰਾਨ ਵਾਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਅੱਖ ਰੱਖੀ ਯਾਰ ਦੇ ਮੁਖ ਉੱਤੇ ਨਾਲੇ ਵੇਖੀ ਜਾ ਰਹੇ ਨਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅੱਜ ਰਜ ਰਜ ਵੇਖੋ ਅੱਖੀਓ ਨੀ ਅੱਜ ਰਜ ਰਜ ਵੇਖੋ ਅੱਖੀਓ ਨੀ ਮੁੜ ਆਉਣਾ ਜਾਣਾ ਕਿਸਮਤ ਦਾ ਦੀਗਰ ਕਵਾਉ ਤੇ ਪੜਦੇ ਆਉਣਗੇ ਚੁੱਕ ਮੀਮ ਦਾ ਪਰਦਾ ਮੁਖੜੇ पर हिजरत दी रात सिद्दीक ने काबा छड़िया मक्का छड़िया लख दा सवाब छड़िया ते यार नाल मदीने वल 50,000 वल टुर पे। आख्या उथे लख उथे 50,000
लख छड़ के 50,000 वल क्यों जा रहे हो? आख्या असा लख की करना जे यार दा मुख ही नजरी ना आया, सानू 50,000 ही कबूल है, यार दा मुख ते वेख्या करांगे ना। ओ पता लग्या सवाब दे बंदे नहीं सन ना, ओ इश्क दे बंदे सन, ओ इश्क दे बंदे सन। ताई बाबा बुल्ले शाह ने फरमाया, आप फरमाते ने इश्क करदा सदा अपनी मर्दी दे कम अज मुक जन हसरतां दीद दियां तू कुंड उठा के बैठा रहो, मेरी जान जांदी है पई जावे तू जुल्फ सजा के बैठा रहो। आख्या बस माई अज जान जांदी है पई जावे, तीन दिन ते तीन रातां लगातार सिद्दीक ने अख मुहम्मद दे मुख तो हटाई। पर आ जिहड़ी मैं अगली गल सुनावां लगा ना, रात नूं सुत्तियां वी याद आई तड़प जाया करोगे। मैं पहली बार जदों मदीना तैयबा गया ते इक नारोवाल दे मेरे अलामा साहब दोस्त उवैसी साहब मैनूं कहण लगे, असी साहब आओ मैं तुहानूं इक ज़ियारत करवा के लियावां। उह मैनूं मदीना तैयबा दीआं पुराणीआं गलीआं च लै गए, एक मुकाम ते मैनूं खड़ा करके कहण लगे, आओ मुकाम है जिथे खलो के हिजरत वाली रात मदीने वाले नबी पाक दा इंतजार करदे सन। मैं पूछा जी इत्थे खलो के इंतजार क्यों करदे सन? कह लगे असी सब उस दौर च इस सब तो बुलंद जगह सी, इत्थे खलो के बड़ी दूर तक नजर आंदा सी। मैं उत्थे खलो के जद दूर तक वेख्या ना ते मैनूं इश्क दी रमज दी समझ आ गई। समझ आई कि जिन्हां नूं किसे माही दी उडीक होवे ना, जिन्हां नूं किसे सोहणे दी सदर होवे, जिन्हां नूं तांग होवे ना महबूबा दी, जिन्हां नूं उडीकां होवन ना साईयां दीआं, जिन्हां नूं तांगां ते सदरां ते उडीकां होवन ना महबूबा दीआं, ओह नीवे हो के नहीं ओह उच्ची जगह ते खलो के माही दी उडीक करदे ने ते तल्ली फिर भी नहीं आउंदी ते अड्डियां चुक के पंबां पार होर उच्चे हो के वेखदे ने किधरे दूरों ही यार नजरी आ जावे, किधरे उडीक मुक जाए किधरे दूरों माही नजरी आवे ते दरवाजा हवा नाल भी खड़के ते उन्हां नूं इंज लगदा जिवें माही आया है। ए, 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 किसे उस नूं पुछो जिहड़ा हिजर दा मारिया होवे, जिन्हों किसे माही दी उडीक होवे। हजरत बाबा कावां वाली सरकार गुजरात जाओ ना कदे गुजरात, उत्थे इक दरबार शरीफ है बाबा कावां वाली सरकार। तुसा अपनी जिंदगी च इतने कव्वे कट्ठे नहीं वेखे होवणगे जिन्हें अज भी बाबा कावां वाली सरकार जाके देख लो कट्ठे कव्वे नजर आणगे। सारी जिंदगी बाबे कव्यां नाल ते कावां नाल प्यार कीता। किसे पुछिया हजूर को तोते पालदा है, को कबूतर पालदा है, को चिड़िया पालदा, को मोर पालदा, लोग सोहणे सोहणे परिंदे पालदे ने, एक काले रंग दा कां, ना शक्ल चंगी ना रंग चंगा ना आवाज चंगी, इहदे नाल भी कदे किसे प्यार कीता है ते तुसी इहदे नाल प्यार क्यों करदे हो? आपने फरमाया मैं सुनिया कव्वे दी उम्र बड़ी लंबी हुंदी है। उलमा फरमाते ने कव्वे की उम्र 500 साल तो भी ज्यादा होती है। आ फरमाते ने मैं इन्हां नाल प्यार करना है, मेरे बनेरे ते बैठे रहन, होरे किसे दिन मेरे बनेरे ते वह भी कां आके बह जाए जिन्हें मुहम्मद अरबी की जियारत की उडीकां वालिआं दे रंग ही वखरे, जिन्हां नूं माही दीआं उडीकां ना उन्हां दे रंग ही वखरे होंदे। मदीने वाले उडीक पे करदे कदों माही आवणगे, फिर कदे अर्ज करांगे जदों आ गए ना। बाबा जी मदीने वाले हैरान के असी एक मुहम्मद पे उड़ीकते सा, ये दो कौन आ गए? दोनों की दस्तार एक जैसी, गुफ्तार एक जैसी, किरदार एक जैसा, रफ्तार एक जैसी, लिबास एक जैसा, नशिश एक जैसी, बर्खास्त एक जैसी, लिबास एक, बिल्कुल एक जैसे दोवें।
हुन मदीने वाले नु पता ना लगे ना च अबू बकर केड़ा है ते नबी केड़ा है। अहले इल्म हजरात तशरीफ फरमाने अहले दिल ते अहले तसव्वुफ तशरीफ फरमाओ पढ़े लिखे अहबाबो तुसी सवाल करम रे च हक बजानो भुखे आसी साहब उन्हां नु क्यों ना पता लग्या क्योंकि मदीने वाले इस तो पहले नबी पाक नु विखे नहीं सी। मदीने च सिर्फ 10 लोग सन जिन्हां नबी पाक दी ज़ियारत पहले कीती सी, बाकियां ने हजरत मूसा बिन उमैर दी तबलीग उते कलिमा पढ़िया सी। मुरीद ने पूछे हजूर तुहाडा नाम बाकी बिल्ला ते बाकी किनू कहंदे ने ते फानी किनू कहंदे ने। आपने फरमाया जेड़ा मेरा जनाजा पढ़ान आवे ओदे कोल पुछ लो, ते नाल फरमाया मेरा जनाजा कोई ना पढ़ावे कोई आवेगा पढ़ान वाला। जदों खाजा बाकी बिल्ला दे जनाजे दीआं कितारां दुरुस्त होईआं ना ते लोग इंतजार करे, एक सवारी ते सवार आया ओदे चेहरे ते नकाब है, उन्हें जनाजा पढ़ाया ते पढ़ा के टुर पिया। उस मुरीद ने जाके कदम पकड़ के अर्ज कीती, बाबा जी ऐ जांदी बारे दस्सिया जे फानी किन्नू कहंदे ने बाकी किन्नू आखदे। दरवेश के घर मेहमान ज्यादा आ गए, रोटियां पका के तबाक भर के ना निहारी का सालन बना के बाबा जी के घर बेच दिता। बाबा जी ने रोटियां ते सालन मेहमाना खिलाया, मेहमान ते चले गए। खाजा बाकी बिल्ला उठ के रहते तंदूर वाले दी दुकान ते आके फरमावन लगे, आज ते मेरी बड़ी लाज रखी आ ते मांग जो मंगने। ओ को दरवेश ही मेरे बाबे वर्गा, ओ ना क्या लजपाल तुहाड़ियां दुआवां दे सदके ते अल्लाह ने बहारां लगाईयां, तुसी दुआ ही करे। आज बाबा जी फरमान लगे फकीर दी मौज ही कुछ मंग ले। उन्हें दोबारा अर्ज की, नहीं लजपाल तुसी ना दुआ ही फरमा जे। फरमाया चलिया फकीर दी मौज ही कुछ मंग ले। हो गया सीधा ते कह लगा मैं मंगन लगा जे। फरमाया मंग, मंगन लगा जे, मंग। फिर मैं मंगन लगा जे। फरमाया मंग ना। कह लगा कुछ देना ते मैनू भी बाकी बिल्ला ही बना दियो। फरमाया बंदे दा पुत्र बन, बाकी बिल्ला बनना कोई सौखा काम है? मेरी जिंदगी दी रातां मुसल्ले ते गुजर गई। उन्हें हाथ जोड़ के अर्ज की, मैं सुनिया करीम ओनू कहंदे ने जिहड़ा दे के लवे ना, ते बाबा तेरे जिहा करीम मैं वेख्या कोई नहीं। हुण लबा चु कढ़िया जे के मंग, मैं मंगिया ते दियो। खाजा साहब उस नान वाले ते तंदूर वाले नु पकड़िया ते हुजरे च लै गए। हुजरे दा दरवाजा बंद कर लिया। तीन दिन अल्लाहू दीआं सदावां आउंदियां रहीआं। तीन दिन दे बाद जदों दरवाजा खुलिया ते वेखण वाले कहंदे ने पता ही ना लगे बाकी बिल्ला किहड़ा है ते तंदूर वाला किहड़ा है। एक ही निशानी है, बाकी बिल्ला होश च तंदूर वाला बेहोश है। बाकी बिल्ला बन के तंदूर वाले को रहमत बर्दाश्त ना होइया जड़िया रब बाकी बिल्ला ते बरसांदा सी। लियाकतपुर वाले कुरबो जवार दी आने वाले हो, पता चलिया तीन रातां बाकी बिल्ला नाल गुजारे बाकी बिल्ला बन जांदे। अबू बकर जद तीन रातां नबी दे नाल गार विच गुजार के मदीने आए, मदीने वाले नूं पता ही ना लगे अबू बकर केड़ा नबी केड़ा है। कोई अबू बकर दे हाथ कोई नबी दे कदम पे चुमदा है। आपने वेख्या लोग मैनू नबी समझी बैठे ने, इश्क ने कबूल ना किया, अपनी चादर लेके नबी ते साया करके खलो गए। फरमाया लोगो केड़े भुले खिज पै गए, नबी ते आ बैठा जे मैं ते गुलाम ये वखरी गल है। खोल रख रख यार रंग अपना ही चढ़ा लिया, ऐसा यार ने यार रंग चढ़ा दिता पता ही नहीं चलता। ओ ए वे के ए ओ वे मियां साहब फरमाते ने कतरा वंज पिया दरियावे ते फिर ओ कौन कहावे।
जिदे ते अपना आप गवावे आप ओहो बन जावे। नहीं समझे ऐसो भाई का पानी दा कतरा लेके दरिया ते जाया जे या किसी नहर च जाके कतरा सटिया जे फिर वो कतरा बाहर निकालियो निकलेगा क्यों? क्योंकि कतरा दरिया बन गया। दरिया बड़े सखी होंदे कहते ने तू तो निकल जाओ कि मेरे तू फना हो चलिया तो मैं तेन को फना होने देना आ जा मैं तेन दरिया बना के नाल ही लै जाओ। हाँ गार विच अबू बकर जो मुहम्मद अरबी नू वेख वेख के मुहम्मद की जात चो फना हो गए ना तो मेरे नबी ने फरमाया कि फना फिर रसूल का मुकाम थी फरमाया मैं तेन को फना होने देना आज अबू बकर रल के दोवें गुंबद खिदरा च कट्ठे ही लेटिए जदों फरिश्ता मेरे ते दरूद पढ़न आया करनगे सलाम तेरे ते भी पढ़ के जाया करनगे। इन्हों फना फिर रसूल का मुकाम कहते हैं वो यार दा हुसन वेखन वाले वो इन्ना वेख्या इन्ना वेख्या इन्ना वेख्या के मैं कहना कौन कोई मैं कोई नहीं अड़ियो बैठन दा कह दे अच्छा कौन कोई मैं कोई नहीं अड़ियो ते कौन कोई मैं कोई गिदे ते नाल मैं प्रीत लगाई ते आप ओहो जई होई रांझा रांझा कर दी मैं आप ही रांझा होई। सिद्दीक ऐसा यार नो रज रज के वेख्या पता ही नहीं सी लगदा ओ ए वेखे ओ यार रंग इंज दा चढ़ा छड्या हुसन होवे ते इंज दा होवे ना फिर मैनु नौजवान कह रहे दोस्तन कहो बह जो जड़े बैठे हो पर सच्ची दसो ये बिठाए जांदे ने हाय हाय साईं तेरी रूठ से मेरा आदर करे नको दुर दुर करे सहेलियां मैं मुड़ मुड़ वेखा तो जी अल्लाह ताला तुहाडे वाले साहब नु वाह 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 लो जी मेरी मर्जी कुछ और सी पर बाबा जी फरमाते ने दोवां चों एक गल जेड़ी मर्जी सुना दियो मैं दोवें सुना देना ते थोड़ी थोड़ी सुना देना भाई बिस्मिल्लाह जी ए बैठो मेरा वीर सारे बैठो मैं सारयां नूं मिल के आखिर ते जावांगा मेरे वीर बैठ जो सारे मेरा वीर बैठ जाओ अल्लाह ताला तुहानूं जज़ाए खैर अता फरमाए बिस्मिल्लाह जी बैठ जाए तमाम भाई मेहरबानी फरमाए बैठ जाओ बैठ मेरी जान बैठ जाओ सुना बैठ जाओ मेरे वीर बिस्मिल्लाह जी कहते हैं दो गलों चू जी मर्जी सुना दो एक तो एक के हजूर की उम्मत की शान की है ये बहुत बड़ा तकरीबन मैं पौने तीन घंटे मौजू बयान किया उम्मत की शान तो वह बहुत तवील है मगर मैं एक ही गल सुना वा तो तुम समझ जानी सुबह जो उठोगे ना तो किसी फ्रूट वाली दुकान तक खलो जाओ तो थोड़ी देर खड़े होके देखा जो भला को फ्रूट वाली दुकान से को गाहक इंज का भी आंदा है जेड़ा दुकानदार नु कवे ऐ पैसे पूरे ले लो तो तुहाड़ी दुकान से जेड़ा गलिया गलिया ते सड़िया सड़िया फ्रूट वो मैनू दे दियो कोई आवेगा नहीं ना असी ते दस दर्जन केले ले लिए ते दुकानदार विच एक गलिया केला पा देवे ना ते असी ओ केला भी दुकानदार नु वापस करके कहने आ मैं पैसे पूरे दिते ने सौदा खरा लेना है यार तू ते मैं दस दर्जन केलियां च एक गलिया केला कबूल ना करिए फिर उस कमली वाले दी शान तू सदके ना जाइए जिन्हें तेरे मेरे वर्गे सारे गले सड़े चोली पा ले ते आख्या गंदे मंदे मैनू दे दे ऐ गंदे मंदे मैनू दे दे मकरम दी निगाह करके इन्हां नू इंज दा बना दे मंगा के नबी भी इन्हां च शामिल हो दियां तू आवां ही करिया करनगे नबी दा मिलाद मनाया कर आया तू सारी उम्मत तो आखिर जन्नत च मुहम्मद सदके सारे तो पहले जाना है आए असि सारे तो आखिर जन्नत च सारे तो पहले जाना करम नहीं मुस्तफा दे करम नहीं मुस्तफा दे नहीं ते लग पता नहीं जाना माशर दे दिहाड़े रब्बे काबा दी कसम है जद आदम ता ईसा सारे अंबिया ने भी नफसी नफसी कहंदे होना ना उत्थे वे मेरे माही ने उम्मती उम्मती कहंदे होना है ओ मैं इंज ना पंजाबी च कहां जद नबियां नु भी अपनी अपनी पई होनी है कमली वाले नु उत्थे भी साडी पई होनी है सुभान अल्लाह सोने ने साडी पई होनी है हाय हाय
ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਿੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨਾ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਥਾਣੇਦਾਰ ਕੋਲ ਟੁੱਕ ਜਾਈਏ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਹੀਏ ਸਾਡੇ ਆਖੇ ਇੱਕ ਕਾਤਿਲ ਛੋੜ ਦਿਓ ਛੋੜੇਗਾ ਚਲੋ ਇੱਕ ਡਕੇਤ ਛੋੜ ਦਿਓ ਛੋੜੇਗਾ ਓਏ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਥਾਣੇਦਾਰ ਤੋਂ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਛੁੜਾ ਸਕਦੇ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਨਾ ਜਾਵਾਂ ਜਿਹਨੇ ਰੱਬ ਤੋਂ ਸਾਰੇ ਛੁੜਾ ਲੈਣੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਚੱਲੀਏ ਪੀਰੇ ਬਾਹੂ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਣੀ ਮਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਬੋਲੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਜਿਹਦੀ ਮਾਂ ਨੇ ਅੱਲੜ ਬੱਲੜ ਬਾਵੇ ਦੀ ਲੋਰੀ ਤੇ ਪਾਲਿਆ ਚੁੱਪ ਰਵੇ ਤੇ ਜਿਹਦੀ ਮਾਂ ਦਰੂਦ ਦੀ ਲੋਰੀ ਤੇ ਪਾਲਿਆ ਉਹ ਬੋਲੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਬੋਲੋ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਝੁੱਕ ਝੁੱਕ ਕੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹਿਣ ਆਓ ਬਸਤੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਨਬੀ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਹੁੰਦਾ ਸੁਣੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕਹਿ ਕੇ ਜਾ ਦੇਣ ਯਾ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਉੱਚਾ ਜਿਹਾ ਬੋਲੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਤੇ ਨਾਲ ਦੇ ਦਾ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬੋਲੇ ਆਪਣੀ ਅੰਮੀ ਨੂੰ ਅੰਮੀ ਜੀ ਤੇ ਅੱਬੂ ਨੂੰ ਅੱਬੂ ਜੀ ਕਹਿ ਕੇ ਬੁਲਾਵੇ ਕਰੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਤੋਂ ਉੱਚਾ ਬੋਲੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਪੰਜ ਵਕਤ ਦਾ ਬਾਅਦ ਜਮਾਤ ਨਮਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਤੋਂ ਉੱਚਾ ਬੋਲੇ ਉਹਦੇ ਸਗੀਰਾ ਕਬੀਰਾ ਸਾਰੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ਼ ਫਰਮਾ ਦੇ ਆਰਫਾਂ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ ਕਲਮ ਹੀ ਤੋੜ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਆ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪੇ अचानक बकरी ने ऊंची जगह तो छलांग लगाई नीचे दलदल सी बकरी दलदल च फस गई पिछे बघियाड़ ने छलांग मारी भी दलदल च फस गया बघियाड़ रोवे ते बकरी हसे बग्याड़ बकरी वाल वेख के कहन लगा डुब के मैं भी मर चलिया डुब के तू भी मर चली है मैं रोना तू क्यों हसनी है ते बकरी बग्याड़ कह लगी ओ सूरज वाल वेख बग्याड़ सूरज वाल वेख के कहन लगा डीगर का वेला हो गया है ते थोड़ी देर के बाद शाम हो जानी ते अंधेरा छावन वाला है डीगर ते दिन गया मुहम्मद औड़क नू डुब जाना कह लगा थोड़ी देर के बाद शाम हो जानी ते अंधेरा छा जाना ते इहदे विच हसन वाली गल किहड़ी है डुब के दोवे मर चले हां बकरी कह लगी वे थोड़ी देर दे बाद मेरे मालक ने बकरियां चाड़ के घर जाना उन्हें पहाड़े च जाके बकरियां गिननियां बिच मैं नहीं आना मेरे मालिक नु मेरियां फिकरां लग जानियां ने उन्हें मैनु ढूंढ रहे आ जाना ते मेरे मालिक ने ढूंढ दिया आके मैनु कड के लै जाना वे मैं हसनी मालकां वाले ना ਉਹ ਸਾਈਆਂ ਵਾਲੇ ਆ ਤੇ ਸਾਈ ਜਿਉਂਦੇ ਹੋਣ ਤੇ ਬਚਾਣ ਆ ਹੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਹਜ਼ਰਤ ਇਹ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਵਾਕਿਆ ਹੈ ਸਰੰਗੀ ਵਾਲਾ ਬੜੀ ਦੇਰ ਗੁਜ਼ਰੀ ਮੈਂ ਕਦੇ ਸੁਣਾਇਆ ਸੀ ਤੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹੁਣ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਜੋ ਉਹ ਹੀ ਸੁਣਾ ਦਿਓ ਵੈਸੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਸੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾ ਕੁਝ ਹੋਰ ਸੁਣਾਉਣਾ ਸੀ ਪਰ ਚਲੋ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਕਰਾਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਆਪਣੀ ਕਰ ਲਾਂ
लो जी बाबा जी कहते अपनी मर्जी कर लो भाई। एक पहला बंदा जिंदगी मैं 23 साल वेखा जिन्हें आख्या अपनी मर्जी कर लो जी। वरना मैं पूरे पाकिस्तान के बल्कि पूरे दुनिया से जिथे भी जिस मुल्क भी जावा लोगों तकरीर पहले मेरी लिख के रखी होंगी असि साहब आई तकरीर है आई सुना के जाया जी। अच्छा जी सुननी है जी चलो जी मैं फिर सुभान अल्लाह गड्डी तो लैके ते मेंबर ते बैठन तक मेनू इन्नियां पर्चियां दोस्तां बच्चियां ने दे दित्तियां ने आ भी सुना मेरी जेबां भर गई इतनी फरमाशा हुण भी मेंबर ते बैठियां हो गईयां कि इह सारा कुछ मैं ही सुनाया है ते इह ते अलहमदुलिल्लाह मैनू 23 साल लगे ने सुनांदे आ ते जे मैं सुनावण लगा ते 23 होर लग जाणे ने भाई फिर कदे आके इंशाल्लाह होर भी कुछ सुना देवांगे। इत्थे ते जिंदगियां खत्म हुई और कलम टूट गए तेरे औसाफ का एक बाब भी पूरा ना हुआ कौन माही दी सिफतां करे इत्थे ते इक माही दी इक तारीफ नहीं को कर सकदा पूरी ओदी ज़ुल्फ दे कुंडल दी तारीफ ही पूरी नहीं होंदी। एडा मैं कदर मैं जेड़ा मौजू शुरू कीता सी बस मैं इख्तिताम मल्ले चला कमली वाले जदों हिजरत करके मदीना तैयबा आए ते असर दी नमाज पढ़ी अगे मैं तुहानू उहनां दा ज़िक्र सुणा जिन्हां वेख के इश्क कीता बस आखरी में चंद मिंट च ओहदा सुणावां लगा जिन्हें वेख्या भी नहीं सुभान अल्लाह सुभान आशिक ओहदे वर्गा भी कोई नहीं। असर दी नमाज पढ़ के नबी पाक सहाबा नूं लैके मदीना तैयबा दे बाहर खड़े हो गए ते अपने सीना अकदस तो कपड़ा हटा के ना लंबे लंबे सांस मेरे नबी लैंदे सहाबा वेखदे ने अगले दिन फिर तीसरे दिन फिर तीन दिन जदों नबी पाक लगातार उस जगह खलो के ते मशरिक वल वेखदे रहे ना ते लंबे लंबे सांस ले तीसरे दिन नारिया गया ते हजरत सैयदना उमर फारूक ने अर्ज की कमली वालिया इधर की है मेरे आका ने फरमाया इन्नी लअजिदु नफ्सुर रहमान मिनकि बलिल यमन फरमाया इधर मशरिक है मशरिक ही यमन दा शहर है ते यमन दे शहर च इक मोहम्मद दा दीवाना वसदा है इत्थे आके खलोवां ते नफ्सुर रहमान मिनु रहमान दी खुशबू आंदी है ख्याल कोटी पंजाबी जुबान दा तर्जमा करां ते मेरे नबी फरमाया मैं इत्थे आके खलोवां मिनु आशिक वलु ठंडियां हवावां आउंदियां ने सहाबा नूं ख्याल आया कमली वाले पुत्र तुहाडे पिछे असां कुर्बान कीते मक्का छड़ के मदीने असीं आए तन मन धन असां वारे ओह किहड़ा जिहड़ा कदे आया भी नहीं ते मदीने बह के प्यार करी जा रहे हो अर्ज कीती या रसूल अल्लाह कौन है ओह कौन है सुनिया कौलें दिवाली ने फरमाया सहाबा दीआं रातां जाग के गुजरदियां ने ओदे दिन रोदे च गुजरदे ओड़ चार दा यार दी सुन्नत अदा हो जाए अर्ज कीती कमली अपनी मां दे कदमां ते हाथ रख के रोज पुछदे ने अम्मा इजाजत होवे ते मदीने नबी वेखा अल्लाह अल्लाह सुभान अल्लाह मेरी मिल्लत दे नौजवान इनू कहंदे जे मां दी कदर सुभान अल्लाह अज
अज ते मां बुलावे ना पुत्र नु मेरी गल सुन ते पुत्र पता किंज बोल देने इस घर को आग लग गई घर के चिराग से अद्धी रात वेले पुत्र घर आवे ना ते बाप पूछ लवे ना कित्थों आया ते अज दा पुत्र इंज घूरी पा के बाप वल वेखदा के बाप बेचारा अगली रात पुछदा नहीं कित्थों आया पर मां दी कदर पुछनी ते अबू दी कदर पुछनी किसे उस कोल पुछ जिदे टुर गयो बाबा जी चंद दिन पहले ना मेरे को एक बड़े वडेरे जे बाबा जी बैठे मैं पूछा बाबा जी जिंदगी किवें दी गुजरी कह लगे आसी साहब गुरबत च गुजरी गरीब मां प्यो दा पुत्र सा दुखां च गुजर गई पर पुत्र जवान होने ते शुक्र है कोई यूरोप चला गया तो कोई अमरीका टुर गया ते रब ने कोठियां भी दीतियां ते कारां भी दे दीतियां ते गुरबत भुल गई ते दुख सारे भुल गए रब दे बड़े फजल हो गए मैं पूछा बाबा जी को दिल दी हसरत होवे कह लगे नहीं आसी साहब कोई हसरत नहीं रब दा बड़ा फजल है अल्लाह दे बड़े करम हो गए मैं वेख्या ते बाबे दी अख च मोटे मोटे अथरू मैं पूछा बाबा जी रोंदे क्यों कह लगे आसी साहब होर ते कोई हसरत नहीं पर कदे कदे कोठी वेख के दिल करदा कदे हुण मां होवे ना कदे हुण मां होवे अल्लाह खुशियां देवे ते याद मां पई आउंदे ते कदे दुख आ जाए ते याद फिर भी मां पई आउंदे गौर कीता जी कदे ईद वाले दिन सारा जमाना नवे कपड़े पा के खुशियां मनांदा होंदा ते जिन्हां दीआं मावां टुर गईआं ने ਉਹ ਈਦ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਨਵੇਂ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਮਾਮਾ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਰੋਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਈਦ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦੀਆਂ ਉਹ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸਰਾਣੇ 'ਚ ਸਿਰ ਦੇ ਕੇ ਰੋਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਉਂਝ ਬੁਲਾਵੇ ਜਿਵੇਂ ਅੰਮੀ ਬੁਲਾਉਂਦੀ ਸੀ ਕੋਈ ਉਂਝ ਪਿਆਰ ਕਰੇ ਜਿਵੇਂ ਅੱਬੂ ਕਰਦੇ ਸੀ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਵਰਗਾ ਕੋਈ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕਰੇ मेरे सियालकोट की तारीख च एक बहुत बड़े आलिम दीन गुजरे बहुत बड़े खतीब सन हजरत अल्लामा मौलाना मुहम्मद यूसुफ सियालकोटी रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते सन कि जब मैं जलसा ते तकरीर कर जाना तो लोग इश्तिहारा ते मेरा नाम लिखते हैं खतीब पाकिस्तान मुकर्रर शोला बयां आलिम नबील फाजिल जलील हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती हाफिज मुहम्मद यूसुफ सियालकोटी दामत बरकातुहुल आलिया एडा लंबा लोग मेरा नाम लिखते इतने अलकाबात लिखते पर मेरे कलेजे ठंड नहीं पैंदी पर जब अद्धी रात वेले मैं जलसा मुका के घर जावा ना तो मेरे जवान पुत्र सुते होंदे ते मेरी वडेरी जी मां जागदी होंदी मैं बार बार अर्ज करदे मैनूं 23 साल गुजर के खिताबत करदे मैं जदों घर जाना ना सियालकोट अपने कदे रात दे 2 बजे होंदे ने कदे 3 बजे होंदे ने कदे सुबह 7 बजे होंदे ने कदे 10 बजे सफर दी नौकर 15-20 साल पुरानी गल है मेरे क्लास फैलो सी मंजूर मैं रात 2:30 बजे सर्दियां दी रात सी बड़ी शदी सर्दी सी सियालकोट ते मैं अपनी गली चो गुजरिया ना जदों रात नूं प्रोग्राम तो वापस आ घर जा रहा तो मंजूर दा घर मेरे घर दे करीब ओदी मां बड़ी वडेरी जी ओ गली च बैठी दरवाजे च मैं रुक गया मैं आख्या चाची जी मां जी रात 2:30 बजे सर्दी च गली च बैठे हो खैरियत है ते माई मैनूं कहण लगी हाफिज जी ओ मंजूर ने अज फैक्ट्री ओवर टाइम लाना सी अजे आया नहीं 2:30 बज गए ते रात नूं सर्दी विच मां नूं नींद नहीं आ रही वह बिस्तर च भी नहीं बैठी वह गली विच बैठ गई क्योंकि उहदा मंजूर नहीं आया जिहड़ी मां नूं कदे कदे झिड़का मार लैंदा ना तूं कदे रात घर ना आवे ते तेरी मां नूं तेरे बाद तेरे अबू नूं नींद ते नहीं आउंदी इहनां नूं सर्दियां दीआं सर्द रातां विच गर्म बिस्तरे च वी तेरे बाद सुकून नहीं मिलदा मौलाना यूसुफ सियालकोटी फरमाते सन मैं अद्धी रात वेले घर जावां पुत्र सोते हुंदे ते मां जागदी हुंदी मैं जे जाके दरवाजे ते हाथ ही रखना ते अंदरों मेरी मां दी आवाज आउंदी है वे जूस पा आ गया असीं समझ रहे बाहर लोग हजरत साहब कहंदे ने हजूर कहंदे ने अलामा साहब कहंदे ने पीर साहब कहंदे ने हजूर हजरत साहब हाफिज जी मुफ्ती साहब कहंदे ने पर घर च जेड़ी अनपढ़ मां है ना वह सादी है पेंडू है वह मां नूं तलफुज ना यूसुफ कहना नहीं आता उन्हूं यूसफा कहना भी नहीं आता बस प्यार ना कह दिए जूसबा वे आ गए फरमाते सन अद्धी रात वेले हरे केड़े प्यार ना जूसबा कहंदी है कलेजा ही ठंड पा देंदी है
तीन चीमा चट्ठा राजपूत राणा साहब जट साहब टवाना साहब मलक साहब बट साहब जट साहब चौधरी साहब कहने वाले जमाने च लखां भी होणगे पर ओ जिहड़ा तैनूं प्यार नाल पप्पू ते मिठू कह के अम्मी ते अबू बुलांदे ने ना ए टुर गए ना ते रात नूं सराहणे च सिर दे के रोया करेगा कोई उंज बुलावे जिवें मेरी अम्मी बुलांदी सी कोई अबू वांगू सीने ला के प्यार करे टुर जाम ते कदर आउंदियां ए जिन्हां दे हिन्ना इन्हां दी कदर करिया करो अपनी जुबान दी तुरशी ना इन्हां नूं वखाओ जिन्हां तुहानूं बोलना सिखाया इन्हां दे सामने अपनी गर्दन अपनी निगाह ते अपनी आवाज नीवी रखिया करो तेनों नहीं पता इन्हां तेनों किवें पालिया रब कुरान च फरमांदा वा कुल्लहुमा कौलन करीमा अल्लाह फरमांदा जदों मापिआं दे सामने बोले ना ते करीम बोलिया कर जरा नीमा जा ते मिठा जा बोलिया कर किधरे तू उच्चा बोलिया तेरी मां दा कलेजा ही ना फट इन्हां दे सामने आवाज़ां नीवीआं रखिआ करो मां दी कदर पुछणी को खाजा वैसे करनी नूं पुछे ऊंट चार के आउंदे ने ते रोज़ शाम नूं आके पुछदे ने अम्मी इजाजत होवे नबी वेखां मां रो सीने ला के कहंदी ना तू मेरा कल्ला पुत्र है तू टुर गयो मैं पिछों मर गई मैनू कौन संभालेगा ऐसा मां दा फरमा बरदार है कि रोज ही चुप कर जांदा नौजवान एक दिन उठ चाड़ के आए मां दे कदम फड़ के रोई जा रहे ते अरदा कर देने अम्मा अज मदीने लग्या कलेजा फट जाएगा अर्ज कीती अम्मा मैं सुने अबू बकर हर वेले यार दी दीद कर दे उमर हर वेले यार दियां गल्लां सुनदे ने उस मां दे लई हर वेले यार दे कोल बैंदे ने अर्ज कीती अम्मा इजाजत दे ते नबी वेखावां आके तैनूं भी दसांगो सारा जग बनाउण वाले ने अपना यार किन्ना कु सोहणा बनाया है नौजवान मां ने फड़ के सीने ला लिया ते अम्मी कहण लगी रो ना जा नबी वेखिया मैं तैनूं इजाजत नहीं आऊं खाजा वैसे करनी उठ गया दौड़न लगे ते अम्मा कहण लगी मैं जरा ठहर जाओ मैं सुनिया चार पैर मदीने जांदियां लगदे ने ते चार आउंदियां लगदे ने अठां पैरों दा वेला दे नहीं आऊं वे दौड़दा जावीं दौड़दा आवीं जे मिल पे ते वेख आवीं जे ना मिले उहदी कीना ते जल्दी आ जाईं दियां रखी पिछे मां फूबीकां कर दिया नौजवान लिया कबर वाल रहीम यार खां वाल कुलबो जवान आने वाल उन्हें ठंडे पानी दा घड़ा भरिया
मैं कुछ नहीं मंगदा कि कोई अर्ज कर चले जद कयामत दा आवे अपने आशकां की गिनती करें बिच मेरी भी गिनती कर ली माशा फरमा दी इतना कह के बाहर निकलिया थोड़ी देर गुजरी तो हजूर अंदर आ गया नबी करीम है जब वेखे हुजरे च फरमाया आशा कोई आया सी माशा रो के अर्ज की सोने तेरा कोई उबैस आया सी मेरे आका फरमाया किवें दा सी अर्ज की सोने पैरां विच छल ऊंट दी खल दा फटिया लिबास वाला विच धूल दरवेश सी सोने लगदा किधर दूर ही आया सी मेरे नबी रो के फरमाया वाह आउण वालिया आप टुट गया तो खुशबूआं मुहम्मद दे बेड़े छड़ गया सरकार ने बाहर आके फरमा दौड़ो सहाबा को मेरा उवैस ढूंढ के लियाओ सहाबा बड़ा दौड़े मगर खाजा वैसे करनी मदीने दी जू चू निकल गए नौजवानों जे शाम न पई तो वैसे घर पहुंच गए नबी ने मां दरवाजा खुलने दी आवाज सुनी ते अम्मा कहंदी वे उवैस आ गए दुख डल बोले ही ना गया अम्मा कह लगी वे नबी वे खया रो के मां दे कदम फड़ के अर्ज कीती अम्मा लगदा रोंदी आई रब जी दियां गल्लां करदा यो नबी तेरियां गल्लां करेगा सही सरदार ने आख्या सी कोई कोल रख के जादूगर आखे ते कोई आ दूरों दर्जे लै जांदा उदों रहिंदा ही कख सरदार साईयां जदों अपना ही कख ना रह जांदा ते ओ सन जिन्हां कुछ ने वेख के कीता ते कुछ अन डिठा इश्क कीता मैं बाबा जी तुहानूं मुबारकबाद हदीया तबरीक पेश करना इतने अजीम इजतिमा विच तुसा नबी करीम अलैहि सलातो सलाम दे मिला शरीफ दा इहतमाम कीता अल्लाह तबारक व तआला बाबा जी नूं उमरे खिज़री अता फरमाए इन्हां दा साया इन्हां दी औलाद ते सिर ते सलामत रहे कुरबो जवार तो आमन वालों दी अल्लाह करीम हाजरियां कबूल फरमाए सानूं इश्क रसूल दी दौलत लाजवाब नसीब फरमाए हजूर दी इत्तबा ते अताए दी तौफीक नसीब फरमाए आउण जाण वालों दी अल्लाह सारे दी दिली हाजात और दुआवां कबूल ते मुस्तजाब फरमाए आमीन व आखिर दवाइया अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन खड़े हो जो सलाम दे स्टेज के पास ना